अमनो मोहब्बत की चाहों में खिदमत सुख हो शाम करे आओ हम सब मिलजुल कर पैगाम में नबी को आम करे मिशन का मकसद हर कौम की खिदमत है मोसिन आजम मिशन का मकसद अस्करी कौम की खिदमत है आओ जमी पे काम करे

मिशन का जो एजुकेशन सेमिनार को कामयाब बनाया उसके लिए मैं तमाम का दिल से शुक्र गुजार हूँ और आप तमाम जानते हैं कि ने आजम मिशन का मकसद कौम की खिदमत रहा है आप हर मौजूब मोहसिन आजम मिशन कौम की खिदमत कर रहा है इसमें सबसे बेहतरीन हमारा अशरफिन सर्विस है अश्रम टिफिन सर्विस तीन साल से चल रहा है ये जो छब्बीसवीं जनवरी आएगा तो उसको तीन साल पूरे हो गए और ये चौथे साल में गुजर रहा है तीन साल में अशरभी टिफिन सर्विस में मिशन में सत्ताईस हजार सात सौ छियासी टिफिन घर घर जाकर बैठे हमने तक किया है जो जो घरों में ऐसा तो मैं कौन से सगत आताओं से भी गुजारिश करूँगा विनती करूंगा, रिक्वेस्ट करूंगा कि और काम आगे बढ़े मोहसिन आजम मिशन और कौन की खिदमत करें तो आप तमाम मोहसिन आजम से जुड़े रहें और मिशन को हर तरह से इकदार देकर मिशन को तो मजबूत बनाए राम आप बच्ची छह नंबर वोट ना काउंसिलर्स की सलाह दिन पर जीजे ने विनती करी कि ते आवे अनेक तो काजी अजीत दिन साहेब जी प्रोफेसर से सिल्वर यूनिवर्सिटी टीम का अनुसंधान करें गैर बच्ची अब अपना साहब ने विनादी करी इस केंद्रीय अपना सुपरिटेंटेंट साहब श्री मिर साहब दो सभी सर्वराज्य में पहले अपना विनादी करी इस के देश तिये दोपरावे अन्य लाइफ बाइनर लाइफ बाइनर हॉस्पिटल ना संचालक से डॉक्टर तैयार साहब सम्मान करें क्या बच्ची

કે જ્યારે અમે પરીક્ષામાં પેપર કરતા હતા ત્યારે એ વ્યક્તિને ખરેખર જે પ્રશ્ન અમારી સામે બનતો હતો ત્યારે એને એ પ્રશ્ન એને બિલકુલ કરતા આવડતું નહોતું એટલે કે એણે જે પોલપટ્ટી કરી હતી એ એનું આસ્પિભન થઈ ગયું અને ડાફળો મારતો થઈ ગયો અને અમે લોકો જે તૈયારી કરતા હતા એ અમારી મૌલિકતાથી તૈયારી કરતા હતા અને એમાં ગમે તે પ્રશ્નો પૂછાય તો એને અનુરૂપ તમે લખી શકો છો એક દાખલું તમને આપું કે શિક્ષણમાં દાખલા તરીકે બાર માટે વિદ્યાર્થીઓ છે એમાં બી ઓ એમ બોમ તો વિદ્યાર્થી અમારા વખતમાં આવ્યું હતું બિઝનેસ ઓર્ગેનાઇઝેશન એન્ડ મેનેજમેન્ટ હવે આ બિઝનેસ ઓર્ગેનાઇઝેશન મેનેજમેન્ટનો મેનેજમેન્ટનું લખાણ એટલું બધું ભારે લખાણ હોય કે જેટલી પુરાવણી ભરીએ ઓછી પરીક્ષક ચેક કરે તો એક ભાઈને માર્ક આવી ગયા જ્યારે તેત્રીસ માર્ક આવ્યા તો પરીક્ષકને એવું લાગ્યું પેપર ચેક કરનારને એવું લાગ્યું કે ખરેખર બે માર્ક માટે ફેલ થાય છે લાવ આપણે કંઈક એવો પ્રશ્નનો જવાબ વાંચી લઈએ કે જેનાથી એને

बहुत शुक्रिया करता हूँ इस मिशन का और खुशी की बात है ये कि ऐसे मिशन यहाँ नहीं होते कलोल में और ये मोती नजर मिशन के द्वारा किया गया हुआ ये प्रोग्राम हमारे लिए बहुत खुशी का है मेरे लिए आप सबके लिए क्योंकि यहाँ पे एजुकेशन बहुत ही कम है एजुकेशन इज द मोस्ट पावरफुल वेपन इन दिस वर्ल्ड एजुकेशन आज का बहुत भी बड़ा हथियार है तलवार को छोड़ो कलम उठाओ और चलाओ तलवारों को छोड़ो कलम उठाओ और चलाओ जिंदगी में कामयाब होना है तब तो कलम उठाने के लिए, ना कि तलवार और होती और सबसे पहली बात यह है कि यहाँ के महारे में स्पेशली इन मुस्लिम कल्चर सबसे पहले कोई कमी है ना तो रिस्पेक्ट वी है no अदब नहीं हमारे पास क्या नहीं है अदब नहीं हमारे पास अदब होगा तभी कुछ होगा बा अदब बाब बसीब बद नसीब अगर अदब है तो क्या नहीं मिलता बेअदब को कभी खुदा नहीं मिलता बेअदब को कभी खुदा नहीं मिलता अदब सबसे पहला जरूरी है सबक जरूरी है अल्लाह का शुक्र करना बहुत जरूरी है ये सब करोगे ना तो आजाविक दुनिया में भी और आखिर भी यहाँ एजुकेशन के लिए हमें बुलाया गया हुआ है एजुकेशन की बात है एजुकेशन जिंदगी जीने का एक तरीका है हमारी जिंदगी नहीं है लेकिन जिंदगी जीने जिन्द का एक तरीका है हमारा एजुकेशन अगर अच्छी तरह से लाइफ स्टाइल निकालिए तो एजुकेशन इज मस्ट नीड इन अवर कल्चर अपने कल्चर में एजुकेशन बहुत ज़रूरी है और आज मैंने देखा है कि एजुकेशन के लिए बहुत सारी चीज़ें मतलब न्यूसन कुट पहले तो अपने पास अदब का अभाव है सबर का अभाव बुजुर्गों का पालन नहीं करते एजुकेशन का अभाव समय का दुरुपयोग कर रहे हम बेदरकारी हमारे में, हमारे कोई पाबंदी नहीं है मेहनत का अभाव है जिंदगी जीने की कोटिस स्टाइल है पता है? देखा देखेंगे हम जिंदगी जी रहे हैं ऑब्जर्वर दिया है उसने ये किया तो मैं क्यों ना करूं? आज सगाई में और जो कुछ भी मैंने ना छोटे छोटे जो फंक्शन चल रहा है ना खर्च बहुत कर रहे हैं हम मैं ट्यूशन में पढ़ाता हूं ना मैंने देखा है बच्चों के पास से ट्यूशन की फीस कैसे ली जाती है फीस भरने के पैसे नहीं है पांच हजार पंद्रह हजार बीस हजार का मोबाइल हर बच्चे के पास आज सेवेंथ में पढ़ता हो एट में पढ़ता हो बच्चे के पास मोबाइल अभी है पेरेंट्स को बोला हो ना सात हजार फीस है इसकी कोर्स की तो यार हम तो गरीब है पैसे नहीं है वॉट इज दिस दिस इज ट्यूशन इन अवर कल्चर अपने कल्चर में ये सब ट्यूशन है सगाई में देखो मैंने देखा है कि जब पंद्रह बीस साल पहले सगाई होती थी ना तो खत्म हो कि कहते सगाई हो गई मुंह मिठाई किया चलो सगाई हुए आज बारह खाल जा रहे पंद्रह खाल जा रहे देखा देखी में क्या है एग्जाम का कोई वैल्यू नहीं है एग्जाम हो ना तो मेरे मामा के घर पे जाना है शादी में जाना है यहाँ जाना है वहां जाना है पेरेंट्स भी फोन करते सर आज नहीं आ पाएगा वो मेरे साथ आ रहा है क्या है आगे बढ़ रहे हैं पीछे रहना है सबसे पहली बात क्या है कोई भी चीज का कॉम्युनिकेशन करना हो ना तो लैंग्वेज इज मस्त भाषा बहुत जरूरी है एक उसके लिए छोटा सा वाक्य कह तुम जब यूरोप में लोग भारत में आ रहे थे ना सबसे पहले आया था वास्कुदा गामा बीस मई चौदह सौ अट्ठानवे में जब वो लोग यहाँ आए કોણ કોને પતા ચડાય જે પે અમારી ભાષા સમજનેવાલા જ આ કોઈ હે નહીય તો સબસે પહેલે કે અમારી ભાષા યહા પે ટૂટી જાય પુણ લોકો ને ક્યા કર્યા ઇંગ્લિશ રંગમે પૂયા પે બઢાવ દિયા અંગ્રેજી કેરોની શરુઆત કરી ગુજરાતી ભાષાવા કહીએ તો કેમ એમ મે વેપાર કરો તો અને વેપાર કરવું સા સામે ઓલાને ખબર હોવી જોય આપડે નહીતર વેપાર કરી શકે

બિલોંગ ટુ કસબા ઓ કસબા થી બિલોંગ કરે છે મે જોયું કે આ સુધી દસવાડી લેંગ્વેજ ચે લોકો બોલે છે ને એ લોકો ગુજરાતી ભાષામાં વિજ્ઞાન સમાજ વિજ્ઞાન કુત્રાતીનું એક ટેપર બરોબર લખી નથી શકતા એનું રીઝન શું છે ભાષા આજે ભાષા કસ્મી દસવાડી ભાષામાં બોલે છે આપણે ગુજરાતીનું પેપર આવે ને છોકરાને આપણી માતૃભાષા છે માતૃભાષા ઠેકાડા કરવા જગ્યા છે ઓછો દાદું નામ કદાચ સાંભળ્યું છે એમણે કીધું છે नहीं सकते हैं ना कारण सुझे कि भाई घर को कोई वो दुनिया की भाषा ना बोली हो बस एक खिचड़ी कस्बा की भाषा जेठा जाने कस्बा तो कस्बा कलोल कस्बा कड़ी कस्बा बिजा कस्बा सुध चले बिजा को कोई कस्बा में ना चले बिजी कोई जगह भाषा नहीं चलती इलेम मारू एक બોલવા માટે અને આજે શિક્ષકની ભૂલથી મત પકડી લીધી અને એના ઉપરથી જ કહું તમને ત્યારે અંગ્રેજો અહીંયા આવ્યા ને ત્યારે આપણે જોયું કે ભાઈ કસવા માં અલગ ભાષા ચાલે છે આયોજતનગરમાં અલગ ચાલે છે કાઠીવાડમાં અલગ ચાલે છે એ બુધે પણ કન્ફ્યુઝ થઈ ગયા કે સાલે આપણે આટલી બધી ભાષા શીખવાની ગુજરાતીમાં પણ આટલા બધા પ્રકાર કાઠિયાવાડી ભાષા મેવાડી ભાષા મધ્ય ગુજરાતી અને ઓળખી સાઉથ ગુજરાતી તો કઈક અલગ જ હોય ભાષા તો એમણે નક્કી કર્યું કે આટલી બધી આપણે ભાષા શીખીએ એના કરતા આ લોકોને જ આપણે અંગ્રેજી દો તો આપણું કામ પહોંચે બહુ સરસ તમે સચોટ વાત કરી